मौसम विभाग ने 29 जून तक पूर्वी राजस्थान के कुछ हिस्सों में मानसून के प्रवेश की संभावना जताई है। साथ ही इस दौरान 29 और 30 जून को पूर्वी राजस्थान में तेज बारिश लोगों को राहत देती हुई भी नजर आ सकती है। इसके साथ ही भरतपुर, कोटा और उदयपुर संभाग के कुछ जिलों में भारी से अति भारी बारिश होने की चेतावनी भी मौसम विभाग द्वारा जारी की गई है। पूर्वी राजस्थान के साथ ही पश्चिमी राजस्थान में भी 30 जून और 1 जुलाई को कहीं मध्यम तो कहीं तेज बारिश होने की चेतावनी मौसम विभाग द्वारा जारी की गई है। दिनांक 29-30